आज 1 मिनट की वीडियो में आपको दिखाऊंगा कि जो मीडिया एसी का एरर कोड होता है, प्रोटेक्शन कोड होता है, वो कैसा होता है। तो सबसे पहले दिखाता है, ये देखो, ये एसी दिख रहा है आपको, यहाँ पे ये दिख गया, ये एसी है मीडिया का। ठीक है, ये पूरा पीसीबी ये सब देख लो। उसके बाद से मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखो, ये पूरा डायग्राम दिया हुआ है, इसके अंदर एक एक डिटेल दिया हुआ है। ठीक है, कोड क्या है, नेम क्या है, ठीक है, ये पूरा यहाँ पे डिटेल दिया हुआ है। डिस्प्ले पे क्या शो करेगा तो क्या आएगा, डिस्क्रिप्शन पूरा चीज़ देख सकते हैं यहाँ पे। इस तरीके से ये दिया हुआ है। ये देने से इतना इजी हो जाता है टेक्नीशियन को, जो काम करता है उसके लिए बहुत इजी हो जाता है।